ये है सौंठ का पानी। आई डोंट हैव अदरक, तो मैंने सौंठ का पानी लिया है। और ये है कश्मीरी सैफरॉन हनी प्योर, विच माई ब्रदर गिव मी, अल्हम्दुलिल्लाह। और ये इसमें जाएगा। मैं डायरेक्टली इसमें कुछ भी नहीं डालना रहता एक्चुअली इन हनी, इट विल स्टार्ट क्रिस्टलाइजिंग, बट मेरे पास कोई और चारा काम नहीं है। और इसमें मैंने एक अदर हाफ नींबू भी स्क्वीज़ कर दिया इसमें। ओके, आई डोंट नो व्हाई आई हैव गॉट सोर थ्रोट, और उसके साथ साथ आई हैव गॉट कॉफ विथ एक्सपेक्टोरेशन। तो अच्छा खासी कॉफ हो रही है, बट अल्हम्दुलिल्लाह इट्स नॉट टू मच, आई कैन मैनेज। अब इसको सिप बाय सिप पिएंगे।